अस्तित्व का मूल आधार है प्रकृति। यही जीवन की अपार प्रेरणा और सुंदरता है। इसमें ही जीवन का हर रंग, हर भाव जन्म लेता है। प्रकृति ही अनेक रूपों में विभिन्न तत्वों के द्वारा जीवन को स्वतः प्रकट कर इस सृष्टि का सृजन करती है। भारतीय परंपरा में अनन्य संत, विद्वान और विचारकों ने प्रकृति के इसी रूप को श्वास की गति और जीवन के अर्थ को समझने का प्रयास किया है। इस पंक्ति में कबीर एक विशेष स्थान रखते हैं, जिन्होंने प्रकृति को समझने हेतु बाहर नहीं भीतर जाने की राह दिखाई। यह कथा कबीर के ऐसे ही अलौकिक विचारों से प्रेरित है, जो प्रकृति के नियमों, संसार की नियति और भावनाओं के जंजाल से परे मनुष्य को अपने सीमित स्वभाव से उबारकर और नृत्य की भाव भंगिमाओं से परिपूर्ण प्रकृति के रूप में ढली इस नृत्य नाटिका को आरंभ करते हैं।
समय के साथ परिवर्तित होते हैं। दिन ढलता है, सूर्य का प्रकाश मंद पड़ता है, पक्षी अपने बसेरों की ओर लौट जाते हैं और प्रकृति एक नई शांति में उतर आती है। इसी क्षण उभरता है चंद्रमा अपनी शीतल सौम्य आभा के साथ और अपने संग लाता है सांझ। सांझ केवल प्रहर का रूप नहीं, वह मौन है, गंभीर है, मानो किसी अनकही खोज में डूबी हुई गहराई हो। उसकी शांति में प्रश्न है और स्थिरता में रहस्य। सूर्य और चंद्रमा के समीप ही सांझ एक नीरव एकांत की अनुभूति है। अंधकार चाहे कितना भी गहरा क्यों न हो, क्षितिज पर अंततः प्रकाश का उदय होता है। इसी विश्वास का स्वरूप है भोर। भोर केवल प्रकाश नहीं, अपने साथ जीवन की नई संभावनाएं जागृत करती है।
उसकी हर किरण में उत्साह है, हर रंग में उल्लास है, जो समस्त संसार को ऊर्जा और चेतना से भर देता है। सूर्य और चंद्रमा दिन और रात के द्योतक हैं, एक साथ प्रकट होते हैं। वे इन दोनों के स्वभाव को भली भांति देखते हैं, जानते हैं और अक्सर भोर के रंग भरे रोचक किस्से सांझ को बता उसके गहन एकांत को भंग करने का प्रयास करते हैं। सूर्य और चंद्रमा के मुख से सुनी भोर की बातें सांझ को अत्यंत प्रभावित करती हैं। भोर की ऊर्जा, हर्ष
और चपलता सांझ के ठहरे मन में स्नेह की तरंगे जगा देती है और उसी क्षण सांझ के भीतर जन्म लेती है एक नई अनुभूति। अनकहे आकर्षण से उपजा मौन और गहन प्रेम। भावना की लहरों पर सवार सांझ प्रकृति के नियमों के परे मन ही मन भोर से प्रेम कर बैठता है। निश्चल अनजान अपने ही विचारों में लीन भोर को याद करता है। तुम सा नैन लागे, तुम सा नैन लागे।